गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम करेंगे लुक एंड सर्कल। सबसे पहले हम डेट डालेंगे 28/20। ये कुछ पिक्चर्स बनी हुई हैं। इन पिक्चर्स को देखकर उनके करेक्ट नेम पर सर्कल डालना है। ये क्या है? बन। बन की स्पेलिंग क्या है? BUN, बन। उसके बाद है कप, CUP, कप। फिर है सन। सन की स्पेलिंग क्या होती है? SUN, सन। फिर है गन, GUN, गन। मग, MUG, मग। फिर है हट, HUT, हट। बग, BUG, बग। उसके बाद है जग। जग की स्पेलिंग है JUG, जग। अब सब बच्चे अपनी इस कॉपी में करके लिखेंगे इसको और प्रैक्टिस करेंगे।